हेलो गाइस, तो ये देखो हमारी पिच की रिपेयर का काम चला हुआ है। और ये अपने मदन भाई, शुंकी भाई, मोहन भाई और हेमंत भाई, पीछे गोविंद है, अपने इधर गीतू जी है और ये गोलू है और इधर भी अपने मोहन भाई। ये देखो आप गाइस, पूरा झाड़ू लग रहा है। ओके, पिच बन रही है बिल्कुल क्रिकेट को समर्पित लोग। ये देखो आप, पूरे तन मन धन हर चीज़ इन्होंने न्यौछावर कर दिया है पिच को पूरी तरह से फिट रखने के लिए। और सारे लोग डेली रूटीन है कि पिच को अच्छे से मेंटेन रखने के लिए। उछाल देखिए आप गाइस, पिच में कितना अच्छा उछाल है। तो आज 2 मैच हुए, कल हमारे और बड़े मैच हो रहे। कल का धर्मपुर की टीमों का पहला मैच है और दूसरा मैच किसका है हेमंत भाई? अभी थोड़ा डिसाइड नहीं किया हुआ हमने, तो कल आपको बताते हैं।